अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो सब दोस्त? खैरियत से हो जी? दोस्तों, मोहम्मद सजावल गोट फार्म डेरा गाजी खान की तरफ से सब भाइयों को खुश आमदीद कहते हैं। और वीडियो को लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और हमारे फार्म पे विज़िट करना है। तो ये तो आपको सैंपल दिखाते हैं, चलो 20-22 दाने ऑनलाइन ही दोस्त ले लेते हैं। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह इसलिए आपको दिखाते हैं, ये मैली है, ठीक है ना, बाकी वाइट नुकरी प्योर में है। इसमें 7 बकरे हैं और बाकी सारी फीमेल हैं। कुल टोटल 23 जानवर हैं, 23। और जो प्राइस है वो 16,000 प्राइस है फाइनल साहब की। तो जिस भाई की पहले पेमेंट है उसको ही कार्गो करवा देंगे। लास्ट और फाइनल प्राइस मेरी यही है, इससे 100 भी काम नहीं है। समय लगे तो कॉल करें, ना लगे तो बाय बाय, कोई मसला नहीं है। आपको जहाँ से सस्ते मिले आप ले सकते हैं। बाकी प्योर में है और 5-5 महीने से ऊपर भी हैं, कुछ एक कम भी है। और बाकी सारे जानवर बहुत प्यारे और ख़ूबसूरत जानवर हैं सारे। चला फिरा करके दिखाओ यार। वीडियो को लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है। अल्हम्दुलिल्लाह इनमें 7 बकरे हैं। ये बकरा है जो पकड़ा हुआ भाई ने प्योर में है और ये भी बकरा पकड़ रहा है आपके सामने है माशाल्लाह। इनमें से आपको 2 चाहिए, 4 चाहिए तो भी मिल जाएंगी। व्हाट्सएप और कॉल नंबर है 0316 74 78 083 और 0313 66 00 828। मोहम्मद सजावल गोट फार्म के ये न्यू वीडियो है, नए जानवर आए हैं। 17 अगस्त है आज और 8वां महीना 2020 है। तो अल्हम्दुलिल्लाह देर ना करें दोस्तों, जल्दी जल्दी कॉल करें और ये चीज़ें बुक करवा लें। तो पेमेंट जो दोस्त भेजेंगे जल्दी उनको ही कार्गो मिलेगी। 16,000 प्राइस फाइनल इंसाफ की दे रहा हूँ आपको। ये भी बकरा खड़ा हुआ है, गुलाबी में अच्छे जानवर है सारे। चला फिरा करके दिखा यार इधर। ये देखें जी, वीडियो को लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। नहलाए नहीं हुए, बाकी सारे मेले कुचेले जानवर खड़े हुए हैं। ये आपके सामने हाइट चेक करें और ख़ूबसूरती चेक करें। आज नया माल मंगवाया है तो बहुत प्यारी चीज़ें आप सब भाइयों के लिए नायाब हीरे माशाल्लाह। ये बकरा है, ये भी आप देख सकते हैं प्योर में है। तो ये सब भाइयों के लिए इंशाल्लाह ताला सस्ता पैकेज है, मुनासिब प्राइस दी है। तो जिस भाई को चाहिए तो अल्हम्दुलिल्लाह वो जल्दी जल्दी कॉल करें और ये चीज़ें आप बुक करवाएं अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें जी, बहुत प्यारी चीज़ें माशाल्लाह मौजूद हैं। और तो कहना ये बकरा खड़ा हुआ है, अच्छी ग्रोथ करेंगे इंशाल्लाह ताला, बहुत प्यारी ग्रोथ करेंगे। मंडी चलेंगे, आपको मंडी में इस प्राइस में कोई भी नहीं देगा बकरे। जो प्राइस हम आपको दे रहे हैं जायज़ और मुनासिब दे रहे हैं, इस प्राइस में आपको कोई बंदा भी नहीं देगा। ये दोनों बकरे हैं, बकरों की कीमत ज़्यादा है, जो फीमेल है उनकी थोड़ी कम है। ये देखें जी माशाल्लाह, ये भी बकरा खड़ा हुआ है। सारे हाइट जानवर हैं, खूबसूरत हैं, अच्छी चीज़ें हैं, नायाब हीरे मौजूद हैं माशाल्लाह।